गुड मॉर्निंग सांग मैंने आज मु सकाल सकाल लंच ब्रेकफास्ट दुईटा बनाऊँगी। तो यहाँ मु पनीर चिली बनाऊँगी। पनीर चिली केते प्रकार हुए लेकिन मत यहाँ सिंपल लगे। तो कैप्सिकम पियाज पनीर सबू को मुझे एकाथरे फ्राए कर दे हल्का फ्राए। अब पनीर को मु डीप फ्राए करे नहीं कारण पनीर हार्ड हो जाए। तो मु एमती ही बनाए तो एमती ही बहुत टेस्टी लगे। देखो तो मु केमती बनाऊँगी। आउ काली होजी अष्टमी तो समस्त दुर्गा पूजार हार्दिक शुभकामना। आशा करुँची दुर्गा पूजा आपण मानक भलरे जाओ। मुझे लुण पकईदेवी लुण ए पनीर चिली मु अदा रसुण कंचा लंका पियाज कैप्सिकम सबू नहीं एकाथरे फ्राए कर दूची। हल्का फ्राए करी तापर मु कॉर्नफ्लोर को गोलेकी पनीर चिली मसला भी गोलेकी एकाथरे पकईदेवी। हाँ तो एकाथरे मु बनईदेवी। बहुत ही टेस्टी लगे रुटी खायापी भी बहुत भल लगे यहाँ। तो आप डेफिनेटली ट्राए करेंगे। बहुत ही टेस्टी बने रुटी सहित। एबे रुटी भी बनईदेवी फटाफट। रुटी सहित पनीर चिली खायापी भल लगे। भात भी बनई सब बनई देची रुटी बनई दूची फटाफट। अंकित को मत पनीर चिली सहित रुटी भल लगे। अपन केवे भी एमती बन के देखु अल्प तेल रे बहुत बढ़िया बने पनीर चिली। केवे भी मु पनीर को फ्राए करनी तेल रे या छाणे मत जमा भल लगे पनीर हार्ड हो गले। देखो तो रुटी भी बनीगला। गुड मॉर्निंग। आज सकाଳେ मैं रुटी भी बने देची। ये अच्छी पनीर आज लंच ब्रेकफास्ट सब बने दी एक ये हूँ भात ये डाली। तो मोर ए माने सकाळ ब्रेकफास्ट भी आज सब रुटी खाईदेबू। ये भी पड़े गला मो हजबैंड ड्यूटी जस्ट गले बस मत ठंडा भी छाड़ी मत जस्ट मेडिसिन आनिक देकी गले कौन कान फान सब बंद हो रोचे नाक बहुत प्रॉब्लम हो। तो मुझे कहली मत मेडिसिन दियो 3-4 दिन होगा ठंडा छाड़ूनी।
कान ही खोलुनि एते ठंडा तबे खाइबी टिके भल लागियो जदि भल लागियो हाय फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग और दुर्गा पूजा चालू हो गला आज ठारू षष्ठी तो हैप्पी दुर्गा पूजा आज ठारू तो बहुत मजा कोलकाता रे हो या कटक रे हो या राउरकेला रे हो बहुत मजा लगे लेकिन मुझे एथरक जाई पानी मु तो राउरकेला लेकिन मुझे जाई पानी एथरक जाइली बुलिक आसती भल लगला आथरक देखिपारे कारण अंकितर एग्जाम चालू अच्छी तो एथर किसी मजा नहीं पानी ऊपर से देह भी खराब है पूरा ठंडा कान फान सब बंद तीन जन को आंकु है फास्ट ठंडा तापर मते तापर अंकित को तो कौन करूँ एमती चलती और सब ब्रेकफास्ट करी मेडिसिन के खाइबी तापर जो काम हम लंच तो बनईदेली ब्रेकफास्ट भी अंकित जीव ए 11:30 स्कूल तो तापर मुझे धीरे धीरे सब काम करी कारण एवं किसी हिम्मत पाऊनी मैंने किसी पूजा पूजा रे देह फेह खराब है जमा भल लगे देखा जाऊ कौन हो दीपावली मतलब बेले भल था तो ठीक चलतु आपण मैंने दुर्गा पूजार कौन कौन शॉपिंग कले मत कहे कमेंट रे बस वेदर देखो पूरा कला है रही वर्षा आसला टाइम है 10:15 केते जोर वर्षा आसी देखो आप सब कपड़ा धुआ सरला तो सब कपड़ा भी सुखेदेली सकाल एमती भागदौड़ थाए सब बेले कौन कर देखो केते सुंदर फूल फुटी मंदार फूल बस वर्षा उठे देखा जाऊ कपड़ा केते समय पर्यंत सुखुची सब देखो किचन अवस्था कौन हो अभी मु बासन में धो सारे झाड़ू लगे सारे बस पोछा लगौची पोछा लगे गाधिया को पलैबी गाधे के आसिकी तापर जहाँ करी अभी देखो घर केते क्लीन हो गला सफा करदेली सब आड़े तो यहाँ को करने बहुत टाइम लगे मत सफासफी करने तो आज मुझे डस्टिंग कर नी कारण ठंडा ही प्रबल तो मुझे भाविली आज करी तो ये थिला ए फ्रेंड्स मु सका देखा जस्ट मुझे शोई पड़ी बहुत लेट पर्यंत कारण मेडिसिन खाई मुझे सका देखी ना तो मेडिसिन खाई टी शोई पड़ी गोटे चा बनैबी कारण चा टे अदा चा पीले भल लगे तो मुझे चा बनैबी तापर जा जो कथा मेडिसिन खाई ना टी कम लगुच लेकिन फिर भी कान फान टे ये लगुच मतलब लगुच आज मेडिसिन न खाई ना बहुत प्रॉब्लम होता था भल कली मेडिसिन खाईदेली तो चलते चा बनैबी आगे बासन भी पड़ी माजी प्लस आगे चाय चा चढ़ेदेवा तो चलते चा चढ़ेवा
पढ़ुची संध्या टाइम रे पे संध्या भी दे सारे आ से पाठ पढ़ुची अंकितर एग्जाम हम ना से चलतु आ कौन कहि आई ब्लॉग को एंड करुच्ची आशा करुच्ची ब्लॉगटा आपको भल लगी जो भल लगी लाइक सब्सक्राइब माय चैनल आ कमेंट भी करंतु मते भल लगे तो चलतु छोट ब्लॉग केमती लगे मत कमेंट कर निश्चय जनइबे काली भी ब्लॉग बनैबी देखा जो कौन होची सूरत रे डांडिया होची ना तो मुझे जाइनी तो काली जीवी बोते भावुची आज भी जापे तो मो वीडियो शूट करदेवी आपण मानी तो आज मत आई कंटेंट बनूनी ये देखी ना से देखी तो इग्नोर आ कौन कहि चलतु भल लगे लाइक सब्सक्राइब माय चैनल बाय गुड नाइट।